किसान भाइयों, आप सभी के लिए लेके आए हैं ट्रैक्टर बैक लोडर, जो कि ट्रैक्टर के पीछे सेट होकर के मिट्टी को खन सकता है। जी हाँ दोस्तों, ये लोडर बिना पंप के चलता है और बहुत ही ज्यादा फास्ट काम करता है। ये लोडर बालू, सीमेंट, गिट्टी, मिट्टी सभी कुछ उठा सकता है। आप इसे जेसीबी की तरह भी चला सकते हैं। जहाँ आप जेसीबी 20 लाख में खरीदने जाएंगे, वहीं पर आपको ये लोडर मात्र 35,000 में दे दिया जाएगा। इस बैक लोडर के बारे में अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। वीडियो को शेयर जरूर से कर दीजिएगा।